नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं एसबी टॉक। इस वीडियो के अंदर मैं Realme 8 Pro ये जो फोन है इसका फुल साउंड टेस्ट, ऑडियो क्वालिटी टेस्ट हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। बीट टेस्ट, लाउडनेस, साउंड रिकॉर्डिंग, हिंदी सॉन्ग सब कुछ हम टेस्ट करने वाले हैं। तो फर्स्ट ये पे हम बीट टेस्ट करने वाले 10, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे सुन के देखते हैं लाउडनेस हमें कैसा सुनने को मिलता है। तो फर्स्ट वॉल्यूम 10%, अब वॉल्यूम 50%, अब वॉल्यूम 100%, एंड इसके सर्टिफिकेशन के बारे में बताओ तो उतना बढ़िया हमें डॉल्बी सर्टिफिकेशन वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता, इसलिए इसके ऑडियो के बारे में हाईलाइट करके किसी भी जगह पे मेंशन वगैरह नहीं किया है। एंड ये पे हमें स्टेरियो साउंड एक्सपीरियंस भी नहीं मिलता, यानी कि दोनों तरफ से ये पे साउंड नहीं निकलने वाला है, सिर्फ एक ही तरफ से, पीछे की तरफ से साउंड निकलने वाला है। नेक्स्ट ये पे हम एक अपने वीडियो आपको प्ले करके सुनाता हूं, इसका ऑडियो क्वालिटी हमें कैसा सुनने को मिलेगा, वोकल कैसा है, अगर आप यूट्यूब पे कोई वीडियो वगैरह देख रहे हो तो। एंड वॉल्यूम ऑब्वियसली 100%। एसबी डिजिटल इस वीडियो अंदर मैं Realme X7 एंड Mi 10i ये दोनों स्मार्टफोन के बीच डिटेल फोटो कंपैरिजन इस वीडियो के अंदर ये पे हम करने वाले हैं। इससे पहले इसका वीडियो कंपैरिजन किया था, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो कार्ड पे क्लिक करके वीडियो को आप देख सकते हैं। अल्ट्रा वाइड 10x जूम 64 MB 108 MP नाइट मोड सब कुछ हम इस वीडियो के अंदर टेस्ट करने वाले हैं और बहुत ही डिटेलिंग के साथ ये टेस्ट होने वाला है, तो वीडियो को देखते रहिए। अभी इसके माइक क्वालिटी एंड साउंड रिकॉर्डिंग की बात करूँ तो ये पे आप तीनों ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, स्टैंडर्ड, मीटिंग एंड इंटरव्यू। यानी ये दो डॉट्स पे अगर आप क्लिक करते हैं तो दो मोड्स आपको मिल जाता है, ये रिसीवर मोड एंड स्पीकर मोड। तो ऐसे स्पीकर मोड कर देते हैं एंड ये सेटिंग्स के अंदर ऐसे कुछ भी हमें देखने को नहीं मिलता, ऐसे वर्जन, सिर्फ वर्जन एंड क्लाउड सिंक रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया है। तो ये जो साउंड ये पे आप सुन सकते हैं, ये मैं Realme 8 Pro के इंटरनल माइक से ये पे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो नीचे कमेंट करके बताना किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर आप साउंड कंपैरिजन देखना चाहते हैं। एंड इस वीडियो में टोटल लाइक है मैं 370 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को पूरा कर दो। एंड अभी इसको सुन लेते हैं, वॉल्यूम 100%, फिर से ये जो साउंड ये पे आप सुन सकते हैं, ये मैं Realme 8 Pro के इंटरनल माइक से ये पे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो नीचे कमेंट करके बताना किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका अगर आप साउंड कंपैरिजन देखना चाहते हैं। एंड इस वीडियो में टोटल लाइक है मैं 370 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को पूरा कर दो। अभी कुछ बॉलीवुड सॉन्ग ये पे आपको सुनाए तो इसका आउटपुट एंड साउंड क्वालिटी अगर आप कोई बॉलीवुड म्यूजिक वगैरह सुनते हैं तो उस टाइम हमें कैसा सुनने को मिलता है वो ये पे आप देख लो। तो बता देती, तोड़ा जाएगा तू भी तोड़ा जाएगा, मेरी तरह तू भी छोड़ा जाएगा। कैसा तेरा प्यार सी, कैसी ओ जगह सी है मांझा तेरा देश, ये दिल की पतंग को काटे है ना, दर्द है ना गम आंखें मेरी हर जगह। तो फर्स्ट ये पे हमने किया था बीट लाउडनेस टेस्ट, जहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके हमें लाउडनेस देखने को मिल गया 10, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे। 10 पे स्लाइटली लो, बाकी 50 एंड 100% वॉल्यूम पे बहुत ही ज्यादा लाउडनेस ये प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट कोई यूट्यूब वीडियो अगर आप प्ले करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके हमें क्लियर क्रिस्टल वोकल क्वालिटी सुनने को मिलता है। तो कोई मूवी अगर आप देखते हो या यूट्यूब पे कोई वीडियो अगर आप देखते हो तो इस सिचुएशन पे बहुत ही अच्छा खासा साउंड क्वालिटी ये प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट ये पे हमने किया था ऑडियो रिकॉर्डिंग टेस्ट। तो कोई ऑडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं या कोई गाना वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हैं, ठीक ठाक क्वालिटी पे ये रिकॉर्ड करता है, मतलब उतना बड़ा प्रीमियम क्वालिटी नहीं है, फिर भी एक अच्छा खासा क्वालिटी ये पे मेंटेन करता है आफ्टर रिकॉर्ड। तो ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए मेरे तरफ से थम्स अप, बट स्लाइटली और ज्यादा इंप्रूव ये पे करना चाहिए था। नेक्स्ट ये पे हमने किया था हाई वॉल्यूम पे बॉलीवुड सॉन्ग टेस्ट, जहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा हमें लाउडनेस देखने को मिल गया एंड वो ट्रिबल उतना ज्यादा नहीं, डायरेक्टली कान में चुभने वाला उतना ज्यादा ट्रिबल नहीं, अच्छा खासा एक बेस के साथ बैलेंस क्वालिटी का साउंड इसके अंदर प्रोवाइड किया गया है। तो ओवरऑल इसके साउंड क्वालिटी मैं बोलूंगा बहुत ही ठीक ठाक है, जैसा मैं एग्जैक्टली
एक्सपेक्ट कर रहा था वैसा ही है। तो फाइनल कंक्लूजन की बात करूं तो बहुत ही प्रीमियम साउंड क्वालिटी तो नहीं है, बट एक स्टैंडर्ड साउंड क्वालिटी मेंटेन करता है। सिंगल स्पीकर पे बहुत ही ज्यादा लाउडनेस ये हमें सुनने को मिलता है, बट अगर स्टेरियो स्पीकर दिया जाता तो बहुत ही बढ़िया हो जाता। तो एक्चुअली Realme 8 Pro के साउंड क्वालिटी जो बुरा साउंड बोलता है वो बुरा साउंड मुझे बिल्कुल ही नहीं लगा। एक स्टैंडर्ड क्वालिटी ये पे मेंटेन किया है, बट स्लाइटली प्रीमियम क्वालिटी 8 Pro जैसे हैंडसेट में स्टेरियो स्पीकर वगैरह ऐसे कुछ देना चाहिए था। एंड इसके साथ किसी और स्मार्टफोन का साउंड कंपैरिजन, ऑडियो कंपैरिजन वगैरह देखना चाहते तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा तो इस वीडियो को दिल खोल कर बड़ा सा लाइक, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल SB डिजिटल को। और मैं आपकी वैसे मिलता हूँ नेक्स्ट और एक जबरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए बाय।